अस्सलाम वालेकुम। आज आप सबका फिर से स्वागत है इंडियन फूडीज चैनल पर। और आज हम बनाने जा रहे हैं इस वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिए। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। हमने इसे फॉइल पेपर में लपेट के रख देना है अच्छी तरीके से।